अब इसमें आपको एक दूसरा पॉइंट बताता हूं कि जब आप इस गाड़ी का टेस्ट ड्राइव लेने जाएंगे तो आप खुश हो जाएंगे। आपको लगेगा वाओ कितना अच्छा एक्सेलरेशन है, कितने अच्छे से गाड़ी चल रही है। पर उसमें भी आपको ब्रेक नॉइज, आप बिल्कुल म्यूजिक बंद कर देना, म्यूजिक बंद कर कर आप सुन के देखना, आपको ब्रेक नॉइज आएगा। एंड बिलीव मी, आपको जो सामने वाले जो आपके डीलरशिप से होंगे वो कहेंगे कि ये जी टेस्ट ड्राइव की गाड़ी है, इसमें तो ऐसा ही होता है, आप टेंशन मत लीजिए, आपकी नई गाड़ी में ऐसा कुछ नहीं होगा। मेरे साथ सेम चीज हुई थी, मैंने उस आदमी को बिलीव किया और जब मैं अपनी गाड़ी शोरूम से लेके निकला तुरंत ही मेरे को आवाज आने लग गई और वो आज तक आवाज आ रही है। अब जाके VW कह रहा है कि चलो जी हम इसको जो है ऑपरेशनल नॉइज डिक्लेयर कर देते हैं। ऑपरेशनल नॉइज डिक्लेयर कर देने से कोई प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही है। भाई आपने डिक्लेयर कर दिया, इसका मतलब ये थोड़ी कि कंज्यूमर पूरा टाइम सुनता रहेगा उसको। कितनी इरिटेटिंग बात है ये। और ये ऐसी छोटी मोटी बात भी नहीं है कि आप इस चीज को भूल जाओ। इसका पावर विंडो देख लीजिए आप।